मक्का मुकर्रमा का ये वीडियो हाल ही का है, जिसमें देख सकते हैं कि मस्जिद अल हरम में शदीद हवाओं ने चारों तरफ अफरा तफरी मचा रखी है। हवाएं इतनी तेज चल रही है कि लोगों का खड़ा रह पाना भी मुश्किल हो रहा है। जब मस्जिद अल हरम के पास क्लॉक टावर पर बिजली गिरी तो ये इतनी देर तक थी कि वहाँ के लोकल लोगों ने आज से पहले इतनी देर तक ऐसी बिजली गिरते नहीं देखी। सऊदी जैसी बंजर जमीन पर भी बाढ़ आ रही है, लोग बेहाल हो गए हैं। बेशक ये आखिरत की निशानी है, बेशक हम अपने रब को नाराज कर बैठे, ये हमारी हरकतों का ही सिला है जो इसे दिन देखना नसीब हो रहे हैं। अल्लाह हम सब पर रहम करे। कमेंट्स में आमीन जरूर लिखें।